हेलो दोस्तों, तो आप सब कैसे हो। आज हम आए हैं एक नए जंगल में नए नए खिलौनों की तलाश में। तो चलो दोस्तों, देखते हैं यहाँ हमें क्या क्या मिलता है। ये जंगल बहुत ही सुंदर सा है और यहाँ पे कितने सारे बनाना ट्रीज है ना दोस्तों। तो चलो दोस्तों, हम हर जगह चप्पा चप्पा ढूंढेंगे। कहीं भी अगर हमें खिलौने मिले ना तो हम झट से उठा लेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो चलो दोस्तों, देखते हैं, आगे बढ़ते हैं और ढूंढते हैं नए नए खिलौने। देखो देखो दोस्तों, यहाँ कुछ है कि नहीं। यहाँ तो कुछ भी नहीं है दोस्तों। ये जंगल बहुत बड़ा है दोस्तों, हमें सावधानी से ढूंढना होगा। तो चलो देखते हैं आगे कुछ है कि नहीं। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, यहाँ भी कुछ भी नहीं है। और ये देखो दोस्तों, अब हम इस तरफ देखते हैं यहाँ कुछ है कि नहीं। कितने बड़े बड़े बनाना ट्रीज है दोस्तों, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है और यहाँ भी नहीं है दोस्तों। तो चलो आगे देखते हैं आगे कुछ है कि नहीं। यहाँ पे भी नहीं है, अभी तक तो कुछ भी नहीं मिला दोस्तों। चलो अब बाहर की तरफ भी देखते हैं, बाहर हमें कुछ मिलता है भी कि नहीं। तो चलो दोस्तों देखते हैं और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पूरा मैदान की तरह सूना सूना सा है, पर यहाँ भी कुछ भी नहीं है। ये देखो यहाँ पे एक झाड़ियाँ है, इसे भी हटा के हम देख लेते हैं। यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है दोस्तों। क्या आज हमें खाली हाथ ही लौटना होगा घर दोस्तों? पता नहीं, ढूंढते हैं, देखते हैं क्या होता है आगे। देखो दोस्तों, ये झाड़ तो बहुत बड़ा है, चलो इसे भी ढूंढ के देख ही लेते हैं इसके अंदर कुछ है कि नहीं। ये बहुत ज़्यादा घना है दोस्तों, पर कोई बात नहीं। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे तो कुछ है। ये देखो, ये हमें क्या मिला। ये तो एक मिस्ट्री बॉक्स है, इसके ऊपर ही लिखा है, देखो दोस्तों। चलो दोस्तों देखते हैं इस मिस्ट्री बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। ये देखो दोस्तों, ये बॉक्स कितना बड़ा है और ये पूरी तरह से सील भी किया हुआ है। कोई बात नहीं दोस्तों, आज हम इस बॉक्स को अपने साथ अपने घर लेके जाएंगे। और तो कोई खिलौने हमें मिले भी नहीं है ना दोस्तों। तो चलो दोस्तों, इसे अपने घर लेके जाते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमें कुछ मिलता है कि नहीं। तो चलो दोस्तों, घर जाते हैं और घर जाके देखते हैं। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है ना दोस्तों। तो चलो अब घर की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो दोस्तों, हम तो अपने घर भी आ गए। ये देखो हमारा मिस्ट्री बॉक्स, जो कि बहुत प्यारा सा है दोस्तों। और ये है उसका सील, जिसे हमें उठाना है और खोल के देखना है कि अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो चलो दोस्तों देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। ये देखो दोस्तों, ये अब हम खोलने वाले हैं। वाह, इसके अंदर तो खिलौने निकले दोस्तों, कितने सारे खिलौने। वाह, आज तो पूरा मजा ही आ गया। ये देखो दोस्तों, ये हमें मिला है एक सीएनजी ऑटो रिक्शा, जो कितना खूबसूरत सा है ना दोस्तों। पर ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो चुका है, कोई बात नहीं, हम इसे थोड़ा ठीक कर लेते हैं। ये देखो कितना प्यारा है ये वाला ऑटो रिक्शा, और इसके तो सारे पार्ट इसके साथ ही है। वाह दोस्तों, ये हमें पूरा नया खिलौना मिला है। चलो देखते हैं और क्या क्या है। तो ये देखो दोस्तों, ये है एक रोड रोलर, जो कि बहुत खूबसूरत सा है और ये भी पूरी तरह से बिल्कुल ठीक ठाक है। इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। वाह दोस्तों, देखा हमें कितना सारा खिलौना मिल चुका है आज। ये देखो दोस्तों, और एक खिलौना, ये तो है एक टैक्सी, जो कि येलो कलर का है। कितना खूबसूरत सा है ना दोस्तों ये वाला टैक्सी। देखा दोस्तों, हमें कितना सुंदर सुंदर प्यारा प्यारा खिलौना मिल चुका है इस मिस्ट्री बॉक्स से। तो चलो इसे भी रख लेते हैं और देखते हैं और क्या क्या है। तो ये देखो दोस्तों, ये क्या है। ये तो बहुत बड़ा सा एक जेसीबी है, कितना सुंदर है ना दोस्तों। येलो और ब्लैक कलर का ये जेसीबी। देखो दोस्तों, इसके तो सारे पार्ट्स भी बिल्कुल ठीक ठाक है। ये देखो सब कुछ इसका एकदम बढ़िया है। तो चलो दोस्तों, इसे भी हम
की है बिल्कुल एकदम नया और इसके कोई भी पार्ट्स टूटे फूटे नहीं है। ये देखो दोस्तों कितना शानदार सा है ये वाला कार। तो चलो इसे भी रख लेते हैं और देखते हैं और क्या है। ये देखो दोस्तों, ये है एक बतख जो कि बहुत ही प्यारा सा पिंक कलर का है। ये देखो इसके तो पेट के अंदर अंडा भी है जो कि हिलता भी है ना दोस्तों। और इसके पैर में तो व्हील्स भी लगे हैं, तो इसे भी हम रख लेते हैं। तो ये है हमारे आज के खिलौने। आज तो बहुत मजा आया, आप लोगों को भी मजा आया ना दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो हमारे साथ देखते रहना और इस चैनल के साथ बने रहना। आज के लिए तो इतना ही, कल फिर से मिलेंगे। ओके दोस्तों, टाटा बाय बाय। और आप अब लोगों का ख्याल रखना, ठीक है ना? टाटा।